नमस्कार दोस्तों, स्वराज ट्रैक्टर लेकर आया है 4 व्हील ड्राइव में छोटा ट्रैक्टर जो कि आप सबकी सहूलियत के हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है। इसमें नए लोगों के साथ में आपको मिल जाती है 4 व्हील ड्राइव और काफ़ी ज़्यादा आरामदायक साइड गियर बॉक्स भी मिल जाएगा और आपके लिए पावर स्टेयरिंग ही मिल जाएगी। यह है कम बजट का बेहतर ट्रैक्टर जो कि छोटा ट्रैक्टर है, जो कि हर किसान अपने बजट में इसे खरीद सकता है। आप अगर चाहते हैं तो इस ट्रैक्टर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार और फ़ायदेमंद हो सकता है। इस ट्रैक्टर में आपके लिए 4 व्हील ड्राइव में मिलेगा और साथ में हाइड्रोलिक स्टीयरिंग और साइड में गियर बॉक्स मिलेगी, जो काफ़ी ज़्यादा सहूलियत है और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा गैप छोड़ते हैं।